हैप्पी अच्छा लगा। आपको बाइक पे घूमना है? देखो इधर भाई, बारिश आने वाला है मीना। अभी बैठाएंगे सब और राउंड और तीसरा राउंड तभी तो वो खड़ा करा रखा था। राउंड गिनना बड़े राउंड होना चाहिए ना ऐसे। तो घुमा रहा है ना स्टेयरिंग। चलो बारिश आ गई, इसमें ही लगवा लो। हम जा तो उसमें बैठ जाए। बैठ जा। वो सही नहीं है। हो गया कंप्लीट राउंड। सर आप करवा पाएंगे? एक बच्चा का आप चला दीजिए, हमको थोड़ा कहीं और जाना है। यार अगर मुझे चलाना आता तो फिर क्या क्या करना है बताओ। वैसे ये एक्सीलेटर हुआ आगे का, ये पीछे का, ये लेफ्ट राइट। आप 50 इसी का कर दीजिए, हमको जाना है।